बंदर राम मंदिर बनाने के लिए बहुत मेहनत करते हैं। कुछ बंदर दूर दूर से लकड़ियों को लाते तो कुछ बंदर ईंटें जमा करते। धीरे धीरे मंदिर का निर्माण पूरा हो जाता है, लेकिन तभी एक राक्षस जंगल से निकल कर आता है और मंदिर को तोड़ने लगता है। राक्षस बंदरों पकड़कर मारने लगता है। बंदर डर से भाग जाते हैं और जंगल में जाकर ध्यान लगाते हैं। सभी बंदर हनुमान जी को पुकारते हैं। हनुमान जी उनकी पुकार सुन लेते हैं और राक्षस से लड़ाई करने लगते हैं। भयंकर युद्ध के बाद राक्षस हार जाता है और डर कर भाग जाता है। सभी बंदर खुश हो जाते हैं और जय श्री राम का जयकारा लगाते हैं। फिर किसी ने लाइक